والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الايمان بضع وسبعون شعبه، افضلها قول لا اله الا الله، وأدناها إمادة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بھائیو، بزرگ اور دوستو، اس سے پہلے بھی یہ حدیث میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی تھی. اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ایمان کے 70 سے زیادہ شعبے ہیں. اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے بیان فرمایا: افضلھا قول لا الہ الا اللہ. ان شعبوں میں سے سب سے افضل، سب سے بہتر لا الہ الا اللہ کا کہنا ہے. اور آگے بیان کیا ہو: ادناہا امادۃ الاذی عن الطریق. ایمان کے شعبوں میں سب سے ادنا شعبہ راستے سے کسی تکلیف کے چیز کو ہٹانا ہے. اور آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: والحیاء شعبۃ من الایمان. ایمان، حیاء ایمان کا ایک اہم شعبہ ہے. مجھے اس کو تو یاد کرنا ہے کہ جب وہ اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کو خاص طور پر بیان کروایا، ایمان کا سب سے افضل، سب سے بہتر، سب سے اعلیٰ جو شعبہ تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان کیا، اور سب سے ادنا جو شعبہ تھا اس کو بھی بیان کیا. اور ان دونوں کے درمیان بہت سارے شعبے ہیں، تمام کو چھوڑ دیا، لیکن خاص طور پر ایک شعبے کو بیان کیا: والحیاء شعبۃ من الایمان. حیا شرم ایمان کا ایک اہم شعبہ ہے. وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو خاص طور پر بیان کیا، کیونکہ شرم و حیا ایک ایسی چیز ہے جس انسان میں، جس بندے میں، جس مرد میں، جس عورت کے اندر حیا ہوگی، شرم ہوگی، وہ بندہ، وہ انسان، وہ مرد، وہ عورت اپنے آپ کو گناہوں سے اتنا ہی بچائے گا. وہ شرم و حیا ایک بریک ہے جس کے اندر جتنی شرم و حیا ہے، جب تک شرم و حیا اس میں باقی رہے گی تب تک وہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتا رہے گا. اور جس بندے میں سے شرم و حیا فوت ہو گئی، شرم و حیا چلی گئی، جس عورت میں سے شرم و حیا چلی گئی، جس نوجوان میں سے شرم و حیا چلی گئی، یاد رکھیے گناہوں کا دروازہ ان کے لیے چوپٹ کھل گیا. اس لیے نبی علیہ السلام کو سلام نے خاص طور پر ذکر فرمایا. اور شرم و حیا ایک ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے انسان میں اور جانوروں میں فرق معلوم ہوتا ہے. انسان اور جانوروں میں یہی فرق ہے. جانور کا حال یہ ہوتا ہے راستے پر اپنی ضرورت کو پوری کر رہے، راستے پر پیشاب کرتا ہے، راستے پر قضائے حاجت کرتا ہے، راستے پر جھوٹی کرتے ہیں. یہ جانور کا حال ہوتا ہے، یہ بلی کا حال ہوتا ہے، یہ بکرے کا حال ہوتا ہے، یہ کتے کا حال ہوتا ہے، یہ گائے کا حال ہوتا ہے، یہ جانوروں کا حال. اس لیے بلکہ یار اللہ تعالیٰ نے فطری طور پر انسان کے اندر، چاہے کوئی بھی مذہب سے تعلق کرنے والا ہو، فطری طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر شرم و حیا رکھی. یہی وجہ ہے حضرت آدم علیہ السلام والسلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا، اس کے بعد حضرت حوا علیہ السلام والسلام کو پیدا کیا گیا. ان دونوں کو حکم دیا گیا کہ پناہ گرفت کے قریب مت جانا. لذیذ ہو گئی، مدد بھی ہو گئی،
इस दरख्त के करीब जाने से मना किया गया, खा लिया, उस दरख्त के दाने को खा लिया। जैसे ही उस दरख्त के दाने को चखा है, कुरान ने बयान किया है, परम्मा दाकर शजर को बदल लहुमा तो आतुमा वो तफी पार सिफा न्यारे हिमा भी हुआ किस जन्ना। जैसे ही उन्होंने उस दरख्त के दाने को चखा, उन दोनों के जिस्म पर जो जन्नत का लिबास था अल्लाह तआला ने पहनाया था, जैसे ही उन्होंने हुक्म की खिलाफ वर्जी की, हुक्म को तोड़ा, उनके जिस्म पर जो जन्नती लिबास था वो दोनों के दोनों लिबास उन दोनों के जिस्म से उतर गए, बदल लहुमा सवातुहुमा उनका जिस्म ज़ाहिर होने लगा। देखो अल्लाह तआला ने भी कोई अहकाम नहीं उतारे, पढ़ने के कोई अहकाम नहीं आए, सदर को छुपाने के कोई तफसीली अहकाम नहीं आए, लेकिन कुरान नकल करता है जैसे कि उनके जिस्म से वो लिबास गुजरा है तो सिपाही अलैहिमाम जन्ना, तो उन्होंने जन्नत के दरख्तों के पत्तों से अपने जिस्मों को छुपाना शुरू कर दिया। देखो किस तरह अल्लाह ताला ने हर इंसान के अंदर शर्म को हया रखी है, उन्हें भी शर्म आई कि हमारा जिस्म खुल गया है और अपने जिस्मों को छुपाने लगे। मालूम हुआ फितरतन अल्लाह ताला ने हर इंसान के अंदर शर्म हया रखी, इसलिए हदीस में यही बयान किया गया है, कुल मौलूदिन यूनस वाला फितरती फबवाहु यौमिदारिहि अव युनस्सिआलिहि अव युमज्जिसालिहि। हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, लेकिन उसके वालिद वो खुद वालिद यहूदी है तो उसे यहूदी बना देंगे, वालिद नसरानी है तो उसे नसरानी बना देंगे, वाली ने मजबूत की है तो उसे मजबूत से बना दें। मालूम हुआ बच्चा पैदा हुआ बच्चे की तबीयत और फितरत में भी शर्म हया होगी, शुरू में तो शर्म हया होगी क्योंकि अल्लाह ताला ने तकलीफ ही इसी तरह की है, पैदा ही इसी तरह किया है, लेकिन जब बच्चा घर का माहौल देखता है, अगर ये देखता है कि मेरे वालिदैन भी शर्म हया है, बच्चे में खुद को कुछ शर्म हया हो जाए। बच्चा देखता है कि मेरी बहन ने शर्म आया है, मेरे भाई ने शर्म आया है, मेरे भाई मेरे वाली ने मेरे आजी मेरे रिश्तेदार एक दूसरे के सामने अपने जिस्म को छुपाते हैं, एक दूसरे के सामने अपने जिस्म को खोलते नहीं है, एक दूसरे से कुछ ना कुछ बर्दाश्त किया करते हैं। बच्चे के दिल में बात आएगी ये आजा ऐसे इसको छुपाए जाएंगे, इसको खोला नहीं जाएगा। और जिस बच्चे ने ऐसे घराने में आंख खोली, जिस घराने के अंदर शर्म आया ही नहीं, माँ का हाल ये इनका जिस्म का कुछ न कुछ हिस्सा खुला हुआ है, बाप का हाल ये है कि दसों बाप का हाल ये है कि उनका जिस्म खुला हुआ है, बहन का हाल ये है कि इसका जिस्म खुला हुआ है, बेटे का भाई का हाल ये है कि इसका जिस्म खुला हुआ है, और घर के अंदर सब इसी तरह रह रहे हैं। बच्चे ने देख लिया, बच्चे की दिल में बात गुजर गई, क्यों ये शर्म आया की चीज नहीं, उसने भी अपने जिस्म को इसी तरह रखना शुरू कर दिया और इसे आगे बढ़ाओ। इतनी तौर पर अल्लाह ताला ने हर इंसान में शर्म हया रखी। उन्होंने शुरू में बात आज की, शर्म हया एक ऐसी चीज है जिस बंदे में शर्म हया होगी वो अपने आप को गुनाहों से बचाए। इसलिए और हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इला लम तस्तही फस्ना मा शिता, जब तुझ में शर्म हया न रहे तो जो चाहे कर। मतलब ये है कि जब आदमी में शर्म हया नहीं रहेगी तो वो जो दिल जाए करेगा, शर्म हया ही बाकी रहेगी। और ये हदीस कितनी आला है, कितनी ऊंची है, इसके अल्फाज कैसे है, ये बड़े मुहद्दिस गुजरे, बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे, जिनका नाम जिनको कहा जाता है आलवी मोहम्मद बिन मसलमा आलवी रहमतुल्लाह। एक जमाना उनका ऐसा गुजरा है कि लोगों के माल को लूट लिया करते थे, शराब के अंदर शराब पीने में उनकी जिंदगी गुजरा करती थी। और ये वो आदमी है कि एक जमाने के बाद अल्लाह ताला ने उनको ऐसा मकाम अता फरमाया कि सिहाए सित्ता जो हमारे मदारिस में पढ़ाई जाती है, बड़ी बड़ी किताबें, जिस सही किताबें बुखारी है, मुस्लिम है, तिर्मिज़ी है, अबू दाऊद है, नसाई शरीफ है, सुनन इब्ने माजा है, इसी तरह किताबें ऐसी बड़ी बड़ी किताबें हर मदारिस में पढ़ाई जाती है, ये हदीस की किताब है।
कई ये छह किताबों के मुसन्निफी के लिखने वाले उनके उस्ताद थे इमाम शौबा इमाम एक मतलब इसी तरह से दोस्तों के साथ बैठे हुए और कुछ गपशप कर रहे थे बातें कर रहे थे। इस हालत में एक और बुजुर्ग इमाम शौबा बुजुर्ग नारी का वहां से गुजर हुआ और अपनी सवारी पर से गुजर रहे थे। यहाँ पर मोहम्मद बिन मसलमा आलमी अब्दुल्लाही ने अपने साथियों से कहा ये जो मौलवी साहब आ रहे हैं जो बुजुर्ग आ रहे हैं इनके साथ कुछ मजाक करना चाहिए। जैसे इमाम शौबा अब्दुल्लाही का वहां से गुजर हुआ फौरन इमाम आलमी अब्दुल्लाही ने इनकी घोड़े की इनकी सवारी की नकल को पकड़ लिया। और कहा मैं आपको नहीं जाने दूंगा आपको एक हदीस सुनाना पड़ेगा एक हदीस सुनाएंगे इसके बाद जाने दूंगा। इमाम शौबा अहमदुल्लाह ने फरमाया ये कोई हदीस सुनने का तरीका है इस तरह कोई हदीस सुनी जाती है हदीस के लिए कुछ आजाद है मैं भी आपको हदीस नहीं सुनाऊंगा। इन्होंने कहा कि अगर आप हदीस नहीं सुनाएंगे मैं आपके साथ बुरा मामला करूंगा। इमाम अली ने कहा अगर आप हदीस नहीं सुनाएंगे मैं आपके साथ बुरा मामला करूंगा। इमाम शौबा ने देखा कि ऐसे छोड़ने वाले नहीं है मुझे हदीस सुनाना ही पड़ेगा। उन्होंने एक बड़ी प्यारी हदीस सुनाई। इमाम कालबी ने मुदुल्लाही ने बयान किया हद्दसना अहमद बिन यूनुस अल ज़ुहैरी और हद्दसना मंसूर अल सिद्दीकी ने इराशी और हद्दसना अबू मसूद अल उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا لم تستحي فاصنع ما شئت। इमाम आलवी अब्दुल्लाह की हदीस के अल्फाज सुने जिसके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत बयान की बताते से बयान किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इला लम तस्तही फस्ना मा शीता जब तुझे शर्म आए नहीं रहेगी तो तू झूठ आएगा। इमाम आलवी अब्दुल्लाह ने जैसे ही हदीस के अल्फाज सुने पता नहीं इमाम शौबा अब्दुल्लाह ने किस दिल की गहराई से ये अल्फाज सुनाए थे किस जबान से अल्फाज सुनाए थे इनकी जिंदगी की काया बदल गई और उन्होंने इमाम शौबा अल्हम्दुलिल्लाह से फरमाया मैंने हदीस के अल्फाज सुनिए अब आप अपने हाथ को बढ़ाइए मैं आपके हाथ पर तौबा करना चाहता हूँ अपनी जिंदगी को बदलना चाहता हूँ। किताबों के लिखा है हदीस के अल्फाज इन्होंने सुने और उनकी जिंदगी बदल दी। और इमाम अबू दाऊद अल्हम्दुलिल्लाह ने मुख्तलिफ जगह पर कई हदीसें इमाम आलवी अल्हम्दुलिल्लाह से बयान की। देखो हदीस के अल्फाज किया है इलाज तस्तही बस नाम आशिक और वो शर्मो ऐसी चीज है जो आदमी को गुनाहों से बचाती सहाबा इकराम रजी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन की जिंदगी में कैसी शर्मो आया तस्वीर नहीं कर सकते। एक सहाबिया औरत है उन्होंने अपने बेटे को जिहाद के लिए रवाना किया एक गजवे रवाना किया उस वक्त के बाद किसी ने आकर इत्तला दी कि आपके बेटे का इंतकाल हो गया। औरत ने जल्दी से पर्दे का इंतजाम किया अपने आप पर चादर को डाला चादर ओढ़ी और इतनी चादर ओढ़ रही कि सिर्फ और सिर्फ एक आंख नजर आ रही। इसी हालत में नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई क्योंकि उस वक्त का हाल यह था जब भी कोई परेशानी तारीफ होती थी सबके लिए माओ मंजा सबके लिए नबी आई की सलात व सलाम ही थे नबी आई की सलात व सलाम की इज्जत में आ रही थी। किसी ने देखा ये तो वो औरत है जिसके बेटे का इंतकाल हो गया है। उसने कहा क्या आपका क्या हाल है आपके बेटे का इंतकाल हुआ है आप तो सदमे में होना चाहिए और आप पर गम सवार होना चाहिए फिर भी आपका हाल यह है कि ऐसी गम की हालत में भी आप अपने आप को चादर से ओढ़कर और सिर्फ सिर्फ आपकी आंख नजर आ रही है जिस पर और कोई हिस्सा नजर नहीं आ रहा है ऐसी हालत में आप चल रही। औरत ने बड़ा प्यारा जवाब दिया सहाबिया खातून ने बड़ा प्यारा जवाब दिया औरत कहने लगी इन अर्ज होगी नहीं वजन अर्ज हयाती वाकई मेरा बेटा फोत हो गया है
मेरे बेटे का इंतकाल हो गया है, मेरा बेटा दुनिया से चला गया है, लेकिन मेरी शर्म हया फौत नहीं हुई है, इंतकाल बेटे का हुआ है, शर्म हया का इंतकाल नहीं हुआ है। रंज की हालत है, हालत में नबी अली की सलात व सलाम की इज्जत में औरत आजी हो रही है, ये खातून आजी हो रही है, हालत ये है पूरी की पूरी चादर से अपने आप को ढकी हुई है, अपने वो अपने आप पर चादर ओढ़ी हुई है, सिर्फ और सिर्फ उसकी आंख नजर आ रही। और क्या प्यारा जुमला कह रही है कि मेरे बेटे का इंतकाल हो गया, मेरा बेटा कौन हो गया है, मेरा बेटा दुनिया से रुखसत हो गया है, मेरी शर्म और हया दुनिया से रुखसत नहीं हुई है, मेरी हया फौत नहीं हुई, मेरी हया जिंदा है। ऐसी चीज है आज हमारे मुआशरे का जारी जाए, आज हमारे मुआशरे से शर्मो हया रुखसत होती जा रही है। बात देख रहा है मेरी बेटी के जिस्म का सतन नजर आ रहा है, मेरी बेटी के जिस्म नजर आ रहा है, उससे भी शर्मो हया बहुत हो चुकी है, लेकिन बात को फुर्सत नहीं मिल रही कि अपनी बेटी को टोके रोके कि ये मेरी बेटी आप मुसलमान है, मुसलमान के लिए सदर को बोलना जायज नहीं। बयान किया था बाप का हाल और तरफ है, बाप की जिंदगी और तरफ है, और बेटी और बेटी की जिंदगी और तरफ है। किताबों ने लिखा है अगर फातिमा रजी अल्लाह तआला की जिंदगी में कैसी शर्मा आया थी, कहा करती थी कि मुझे शर्म आती है जिस वक्त मेरा इंतकाल हो जाएगा तो मुझे भी मर्द की तरह जनाजे में उठाकर ले जाएंगे और मेरे जिस्म की बनावट मेरे जिस्म के आदर लोगों के सामने जाहिर हो जाएगी तो मर्द की तरह मुझे भी उठाकर ले जाया जाएगा। एक मतलब उन्होंने हजरत अस्मा बिन्त उवैस रज़ी अल्लाहु अन्हा से कहा कि मुझे शर्म हया आती है एक जनाजे में जिस तरह मर्द को ले जाया जाता है, बिल्कुल खुला हुआ जनाजा उसी में उठा तो उसको ले जाते हैं, मुझे भी इस तरह ले जाया जाएगा, मुझे शर्म हया आती है कि मुझे इस तरह ले जाया जाएगा। अल्लाह ने सभी अल्लाह खान ने फरमाया क्या मैं आपको वो तरीका बताऊं जो मैंने शाम में देखा है। फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा खुश हो गई, जरूर बताए कौन सा तरीका आप देख कर आई हो। खजूर की कुछ तेलियां मंगवाई और इसको कमान की तरफ मोड़ दिया और इसे चारपाई पर रख दिया और उसके ऊपर एक चादर डाली। हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने देखा तो खुश हो गई, इतना अच्छा तरीका है, कितनी अच्छी चीज है। और हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हजरत उस्मान बिन उवैस रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया कि जब मेरा इंतकाल हो जाए मुझे भी इसी तरह पर्दा मोड़ जनाजे के अंदर उठाकर ले जाया जाए। देखो बुरा हुआ जनाजे के साथ किताबों ने लिखा है जब हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का इंतकाल हुआ इसी तरह उनके लिए चारपाई इसी तरह उनके लिए जनाजा तैयार किया गया कि उसके ऊपर एक छतरी रखी हुई थी, एक पर्दा नुमा जनाजा था, इसी के ऊपर एक चादर डाल दी गई थी ताकि हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का जिस्म नजर ना आए। इस्लाम में पहली औरत है जिसका इस तरह पर्दे के साथ जनाजा ले जाएगा। उसके बाद से रिवाज हो गया, उसके बाद से तरीका हो गया। लेकिन आप गौर फरमाइए हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा में कितनी शर्म हया होगी कि वो बार बार ये जुमला कहा करती थी कि मेरा जनाजा भी इसी तरह ले जाया जाए जिस तरह मर्द का जनाजा ले जाया जाए। इसी दीन को मानने वाले हम भी हैं। देखो शरीयत ने तो औरतों का मर्दों का कितना लिहाज रखा है। शरीयत ने मर्द और औरत की नमाज की रलियां फर्क बयान कर दिया, मर्द की नमाज पढ़ने का तरीका अलग बयान किया, औरत की नमाज पढ़ने का तरीका अलग बयान किया। मर्द के लिए कहा गया कि तू खुल कर अच्छी तरह रुकू करे, औरत के लिए हुक्म नहीं दिया गया। मर्द को कहा गया जब सजदा करे बिल्कुल खुल कर बिल्कुल अच्छी तरह लान एक दूसरे से लान अलाई ना हो, लान अपने पेट से अलाई ना हो, हाथ पांजों से अलाई ना हो, बिल्कुल खुल कर सजदा करे, मर्द के हुक्म दिया गया। लेकिन औरत को मना किया गया, औरत के लिए हुक्म नहीं दिया गया इस तरह वो बिल्कुल खुल कर और बिल्कुल अपने जिस्म को फैला कर सजदा करे, ऐसा हुक्म नहीं दिया गया। एक औरत है जिसने जिंदगी गुनाहों में गुजारी, चाहे पर्दे की आदत भी गुजारी चाहे बेपर्दगी की आदत भी गुजारी, लेकिन जब इसका इंतकाल होगा शरीयत ने हुक्म दिया चाहे उसने अपनी जिंदगी किसी तरह क्यों न गुजारी हो, लेकिन हमारी तालीम ये हमारी शरीयत की तालीम ये
कि जिस तरह एक पापकर्ता औरत का जनाजा जलाया जाता है और एक पापकर्ता औरत को जिस तरह जनाजे में उठाया जाता है, ले जाया जाता है और कब्र के अंदर रखा जाता है, इसी तरह बेपर्दा औरत का इंतकाल होगा, उसके साथ ही वही बर्ताव किया जाएगा। शरीयत तो इतना याद है, हमें सब गुनाहों से बचाएगा। अल्लाह के शानों से दुआ है, अल्लाह ताला ने जो बातें की दुआई सबको इस मामले से लेकर तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाकुम अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया।